بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفا واتقوا الله لعلكم تفلحون واتقوا النار التي أعدت للكافرين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين میرے محترم بزرگوں اور عزیز نوجوانوں اللہ رب العزت کا بڑا احسان و کرم ہے کہ اللہ تعالی نے ہمیں آج کے دن مسجد میں جلدی آنے کی توفیق عطا فرمائی. اللہ کا شکر ہے کہ اللہ نے ہمارے ایمان کی بقا رکھی, ایمان سلامت رکھا اور اسی کے ساتھ دین کی باتیں کہنے سننے کے قابل بنایا. اس وقت اس دور میں بے شمار لوگ ایسے ہیں جو مسلمان بھی ہیں, ایمان والے بھی ہیں, لیکن اس عمل جس کو ہم کر رہے ہیں اللہ اور اس کے رسول کی باتوں کو کہنا اور سننا اس سے دور ہے, اپنے اپنے مشغولیات میں اپنے اپنے کاموں میں ہیں. یہاں اللہ تعالی نے ہمیں موقع دیا کہ ہم دین کی بات اس نیت سے سنیں کہ انشاءاللہ اس پر عمل کریں گے. اللہ تعالی قرآن کریم کے اندر بہت سارے احکامات کو نازل فرماتے ہیں, جیسے نماز کو ادا کرو, زکوٰۃ ادا کرو, حج ادا کرو, فطرہ ادا کرو, صدقات ادا کرو, والدین کے حقوق ادا کرو, پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک کرو, اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو. اسی طرح اللہ کا ایک حکم اسپیشل ہے, وہ حکم یہ ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تأکلوا الربا, اے ایمان والو ربا یعنی سود کو نہ کھاؤ, اضعافا مضاعفا تھوڑا کر کے بھی اس کو ڈبل کر کے بھی, واتقوا اللہ اللہ سے ڈرو. یہ ربا چیز کیا ہے, یہ سود چیز کیا ہے؟ ہمارے دور میں اس وقت اگر دیکھا جائے تو ہر تین گھر میں سے چوتھا گھر ایسا ملے گا جس میں سود اور ویاج کا کام ہوتا ہے, یا تو اس گھر میں ویاج لیا گیا ہے یا اس گھر سے دیا گیا ہے یا تو اس کے لین دین کی لکھا پڑھی کی گئی ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم نے تینوں چیزوں کی وضاحت کر کے فرمایا کہ یہ تینوں چیزیں حرام ہیں. آپ کسی دوسرے کو ویاج دے رہے ہیں, وہ لے رہا ہے, ایک تاریخ مقرر ہے, ہر مہینے ہر جمعہ کو یہ ہفتہ آپ کو ادا کرنا ہے, دینے والا کوئی اور لینے والا کوئی اور, لیکن بیچ میں اگر میں ان دونوں کی اس بات کو لکھ رہا ہوں تو یہ لکھنا بھی میرے لیے حرام ہے, لکھنا بھی حرام, اس معاملات میں پڑھنا بھی حرام. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم کی زندگی میں یہ ساری چیزیں ہو چکی. ویاج پر کپڑا دیتے, اناج غلہ دیتے, اس کے عوض میں پیسہ نہیں دوسرا سامان ڈبل ان سے وصول کرتے. جب اسلام آیا, دین پھیلا, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم نے جب لوگوں کو حقیقت بتائی اس کی کہ اس سے نقصان کتنا بڑا ہے,
आजकल हम एक नाम अक्सर सुनते हैं अडानी, उसका हकीकत नाम तो अल्लाह जाने क्या है, लेकिन आज की तारीख में उसका सबसे बड़ा नुकसान जो हुआ है वो किस चीज में हुआ है? इसी ब्याजी कारोबार में हुआ है, इसी सूद के कारोबार में हुआ है। पिछले कई दिनों से ये चीज मैंने सुनी तो मुझे ख्याल आया इसी पर कुछ बात कहनी चाहिए। हिंदुस्तान के अमीरों में दूसरे या तीसरे नंबर का मालदार माना जाने वाला आज छठे या सातवें नंबर से भी नीचे आ गया। बड़े बड़े लोगों के साथ उठना बैठना हमारे समाज में एक चीज आम है। बड़ा आदमी कौन? बड़ा आदमी वो जिसके पैसे ज्यादा हो, जो मालदार हो वो बड़ा। जिसके पास माल नहीं है चाहे वो कितना बड़ा आलिम हो, चाहे कितना बड़ा मुत्तकी हो, कितना बड़ा अल्लाह का वली हो, उसके पास पैसा नहीं है तो वो बड़ा आदमी नहीं है। लेकिन अल्लाह की नजर में बड़ा वो है वत्तकुल्लाह, जो अल्लाह से डरता है। इन अकरमकुम इंदल्लाहि अत्काकुम, कि अल्लाह के नजदीक मुकर्रम मुअज्जज और बाइज्जत शख्सियत वो है जो तुम में सबसे ज्यादा मुत्तकी है, और मुत्तकी उसको कहते हैं जो अल्लाह से डरता हो। डर बहुत सारी चीजों का है। डर बच्चा भी डर जाता है कभी कभी, कभी कभी बच्चा अपनी परछाई अपना साया देखकर भी डर जाता है, वो भी एक डर है। और डर की तारीफ हजरत उमर इब्न खत्ताब रजी अल्लाह अन्हु ने फरमाई कि तक्वा और अल्लाह का डर किसे कहते हैं? इतनी आसान मिसाल दी कि बच्चे की समझ में भी आ जाए। फरमाया तुमने कपड़े पहने हैं और उन कपड़ों के साथ आपको रास्ता पार करना है जिसके दोनों तरफ झाड़ियां हैं, लेकिन बीच में एक छोटी सी गली ऐसी है जिसके दोनों तरफ कांटे वाले झाड़ है, छोटे छोटे कांटे। उस रास्ते से आप कैसे गुजरोगे? ऐसे रास्तों में आम वतन हम अपने कपड़ों को अपने आप को बचाते और समेटते हुए निकलते हैं कि कहीं कांटा मुझे चुभ न जाए या किसी कांटे से मेरा कपड़ा फट न जाए। फरमाया इसी को कहते हैं तक्वा, कि अल्लाह के हुक्म को मानकर उसकी नाफरमानी से ऐसे बचते हुए चलना कि मुझसे छोटी से छोटी गलती भी ऐसी ना हो जाए कि अल्लाह मुझसे नाराज हो जाए। इस तसव्वुर, इस ख्याल और इस अमल के साथ अपनी जिंदगी को गुजारना, इसे तक्वा कहते हैं। वत्तकुल्लाह लअल्लकुम तुफ्लिहून, जिसने अल्लाह का डर रखा वो कामयाब हुआ। मैं जाहिर में सफेद कपड़े पहनकर बड़ा अच्छा आलिम बाबा बनकर हूं और तन्हाई के अंदर मेरे गुनाह ऐसे हो कि अगर सामने वाला देखे नहीं सुने तो भी शर्मा जावे, तो इसे तक्वा नहीं कहते, इसे डर नहीं कहते, इसे दिखलावा कहते हैं, इसे दिखलावा कहते हैं। असल तक्वा यहां होता है, तक्वा होना अल्लाह ने भी फरमाया तक्वा यहां, दिल में डर हो। अगर दिल में डर होता है तो चेहरे पर नजर आता है। मैंने अगर चोरी की है तो अगर पुलिस वाला मुझे नहीं भी देख रहा है तो भी मेरे चेहरे से पता चल जाएगा कि पुलिस वाले को देख के मैं डर रहा हूं, न उसने कुछ कहा है न मैंने कुछ कहा है, बस गुनाह किया है। लेकिन पुलिस को देखकर दहशत चेहरे से झलक जाती है, ये डर दिल में होता है। जबान से नहीं कहा कि मैंने भीख लागे जब पुलिस ने चोरी की, मैं क्राइम जुर्म कर, नहीं, मैंने जुर्म किया है लेकिन इसका डर मेरे दिल में है। इसी तरह से मैंने ब्याज लिया है, मैंने सूद लिया है, मैंने जो है कारोबार किया है, ऐसा लोन लिया है तो मेरे चेहरे से पता चल जाएगा, फरिश्ते उसके चेहरे को देखकर समझ जाएंगे कि इस दिल में अल्लाह का डर नहीं है। सूदी कारोबार, आज हमारे यहाँ हालात आते हैं, परेशानी आती है, बच्चे की शादी है, ये मसला है, वो मसला है, उन सब क्या करें, समाज में रहना है, लोगों को लेकर चलना पड़ता है वरना लोग मुझे धक्के मार कर निकाल देंगे। चंद दिन की लोगों के सामने बेइज्जती से बचने के लिए हमने कितना बड़ा जुर्म किया, आपको बताऊं तो आप हैबत खा जाओगे। इतना बड़ा जुर्म, जिना करना जुर्म है, गुनाह है कि नहीं भाई? बोले बोलो ना भाई, जिना करना गुनाह है जी, चोरी करना गुनाह है? कुरान ने कहा
वला या अय्यो कुरान ने कहा वला तक़रबुस ज़िना, ज़िना के करीब भी मत जाओ, चोरी करना जुर्म है, है। अस्सारिक व सारिकतु फ़क़तउ अय्दियहुमा जज़ाअन बिमा कसबा, उनके हाथ काट दो। इसी तरह ऐसे बहुत सारे गुनाह है, नमाज का छोड़ना गुनाह है, ये सारे गुनाह है। सुअर का खाना حرمت عليكم المدة والدم ولحم الخنزير, सुअर का खाना हराम, भाई हराम है। इन सारे गुनाहों को अल्लाह ने कुरान में बयान किया जो हराम है, लेकिन मेरे आका फरमाते हैं इनमें से किसी गुनाह के बारे में अल्लाह ने इस गुनाह करने वाले के सामने ऐलान जंग नहीं कहा। किससे जंग करना है? रब्बे कायनात के साथ। वो कह रहा है कि अगर ये गुनाह तूने कर लिया तो खुल्लम खुल्ला मुझसे जंग का ऐलान कर रहा है। जिना कर लिया, दिल में खौफ पैदा हुआ, अल्लाह माफ कर देंगे। देखिए इसकी वजह है, आसान सी वजह, जिना अगर हो गया दो बंदों के मां बहन रह जाएगा, मर्द तो औरत के दरमियान रह गया, जिना का ताल्लुक, बात खत्म हो गई, अल्लाह के साथ तौबा कर लिया, अल्लाह ने चाह माफ कर दिया, चाहे उसे संसार करवा दिया, जहन्नम में डाल दिया, हो गया। चोरी कर ली, बना जगह से माल हड़प लिया, जिसका माल था उसका नुकसान हुआ, उसने माल दे दिया। इसी तरह सुअर खा लिया, अल्लाह की नाफरमानी थी, हराम था, खा लिया, हो गया, इसके नुकसान आता अपनी जगह पर। लेकिन ये जो नुकसान है लोन वाला, अक्सर बैंक में से फोन आते हैं, ताऊ हजार में लोन चे, सर आपका काम बन जाएगा, बहुत आसान है, आपके दो घंटे के अंदर आपके अकाउंट में ताऊ हजार रुपये आ जाएंगे, 93,000 आपके अकाउंट में, अभी जब लोन ले तो आपके अकाउंट में अभी आ जाएंगे, आपको लोन दे रही है बैंक, मैं किस खुशी में, किस खुशी में मुझे लोन दे रहे? मेरे पास आया, मैंने पूछा कि भाई इसके फायदे क्या? अरे सर आपके बहुत सारे काम हो जाएंगे। नहीं नहीं, ये 93,000 आप मुझे जो दे रहे हैं उसको मुझे लौटाना भी है या फ्री में मुफ्त? नहीं सर, वो तो आपको लौटा है, लेकिन हम आपके पास एक साल नहीं मांग रहे हैं। अच्छा, तो कैसे कैसे मांग रहे हो? बस आपको हफ्ते से भरना है। कितने हफ्ते भरने हैं? कुछ ज्यादा नहीं है, 3,500-3,500 जैसे आपको ऊपर कुछ भरने हैं। अच्छा, कब तक भरना है? 2.5 साल तक आपको भरना है। अब फटाफट मैंने हिसाब लगाया कि भाई 2.5 साल तक मैं अगर 3,500-3,500 रुपए के हिसाब से अगर मैं भरता हूँ तो 24 महीने तो ये हो गए, और ऊपर के 6 महीने 30 महीने हो गए, 3,000 के हिसाब से मैं भरता हूँ तो कहाँ जाकर बात पहुंचेगी। मैंने जब कैलकुलेट किया तो मुझे पता चला 70,000 रुपये मेरे ज्यादा जा रहे हैं। कितने हजार रुपये भाई? 70,000 रुपये। अब इन 70,000 रुपये को अदा करते करते मेरा तेल निकलेगा, और मैं कभी अपने किसी बंदे के बारे में ये नहीं चाहेगा कि वो परेशान हो, चाहे किसी भी वजह से हो। यहाँ मुझे हर महीने मेरी 7-8 हजार तनख्वाह है, उसमें से हर महीने मुझे 3,500 निकालने हैं तो निकाल नहीं है। अच्छा, अब ये 3,500 मैंने निकाल लिए, मेरे पास दूसरे 3,500-4,500 बच गए। इन 5,000 में मुझे पूरा महीना चलाना है। इस पूरे महीने में मुझे घर का किराया, तेल का डिब्बा, दूध का, लाइट बिल का, सारी चीजों, एक आम फर्म मिडिल क्लास लोकल लाइफ की मैं बात कर रहा हूँ, ये सारी चीजें मुझे इसमें करनी है। अल्लाह सारे खर्चे चलाते चला देगा, लेकिन अगर अल्लाह की पकड़ आ गई, कहीं मुझे सफर करना हो गया तो खर्चा सिर पड़ेगा, मेरे घर में कोई बीमारी आ गई तो खर्चा सिर पड़ जाएगा, अगर दूध के दाम बढ़ गए तो खर्चा बढ़ेगा, पेट्रोल के दाम बढ़ गए तो खर्चा बढ़ेगा, लाइट बिल के दाम बढ़ गए तो खर्चा बढ़ेगा, घर की सारी जरूरत की चीजें बढ़ गई तो मेरा खर्चा बढ़ जाएगा, यहां तक कि स्कूल की फीस बढ़ गई तो भी मेरा टेंशन बढ़ जाएगा। कितनी परेशानियां। वक्त पर सिर्फ छोटा सा फायदा हुआ कि मेरे पास 1,000-2,000 के बजाय 93,000 रुपए एक साथ मुझे मिलेंगे, इसमें तो मैं ये खरीद लूंगा, वो ले लूंगा, ये ले लूंगा, ये सब थोड़ी देर की खुशी थी। मेरा रब जानता है इस थोड़ी देर की खुशी के पीछे कितना बड़ा नुकसान हो रहा है। हर महीना नहीं, हर रोज नहीं, पल पल 2.5 साल तक तुझे मरना है इसमें, हर रोज का टेंशन प्रेशर। अभी दिन जाते गुजरते ही जुमा आ जाती है, साहब तुम्हारा हफ्तों बाकी है, कहाँ छो तुम, तुम्हारा घेरा हो,
चार दिन हुए ने, पांच दिन हुए ने, जुमा आ गया, महीना खत्म। भाई तीन हफ्तों से आपने पैसा जमा नहीं किया है, अब ये साढ़े तीन के हिसाब से 10,500 रुपए के ऊपर 18% टैक्स लगा कर देता है और हराम के 700 रुपये और ज्यादा दे रहे। बोलो भाई फायदा है कि नुकसान है? आज हमारे हर तीसरे घर में जो हलाकत की वजह है ये सूद लोन है। मेरे घर में बच्चे, एक बात बीच में याद आ गई, आपको भी साथ देना होगा मेरे लिए। हम अल्लाह के बंदे हैं, हम क्या हैं? अल्लाह के बंदे हैं। अल्लाह हमारे खालिक हैं। अल्लाह क्या है? अल्लाह खालिक है, हम मखलूक हैं। हम मखलूक है ना भाई? अल्लाह खालिक है, हम मखलूक है। अगर मखलूक को खुश करने के लिए खालिक को नाराज किया, ये मखलूक हमारे लिए मुसीबत बन जाए। नहीं समझ में आया? मखलूक को खुश करने के लिए खालिक को नाराज किया। कैसे? इसकी मिसाल भी समझ लेते हैं। मैं भी अल्लाह की मखलूक, मेरा बच्चा भी अल्लाह की मखलूक, मेरे तलबा, मेरे स्टूडेंट भी अल्लाह की मखलूक, मेरे वालिदैन, सब कुछ अल्लाह की मखलूक है। ठीक है, यहां तक बात समझ में। अब मेरा बच्चा दिवाली पर कहता है पापा बड्डा फटाकड़ा फोड़े छे, मारे भी तारा मंडल जो है। होता है कि नहीं भाई? फटाकड़ी मुझे भी चाहिए। हम क्या कहते हैं? नाना भाई जो इन्हें ले ले, दादा भाजी ने के। माँ क्या कहती है? अरे छोटा सा बच्चा है ना, 5 रुपए की तो आती है, दिलवा दो। चल भाई 5 रुपए का ही तो सवाल है, यहाँ मखलूक को खुश कर रहे हैं और इसकी खुशी में नाराज किसको कर रहे हैं? बोलो ना भाई, किसको नाराज कर रहे हैं? खालिक को। यही बच्चा आगे चलकर क्या कहेगा? पापा तुमने मुझे पटाखे दिलवाई थी नवंबर दिवाली पर, अभी जनवरी आ गई, अभी मेरे सारे दोस्त पतंग चढ़ाते हैं। मेरे सारे दोस्त क्या करते हैं? पतंग चढ़ाते हैं। 5 रुपए की तो पतंग आती है और सब 10 रुपए का डोरमा उठा है, लेवर नहीं पोइरो छे। यहाँ मखलूक को खुश कर रहे हैं हम। यही मखलूक याद रखो, कल हमारे लिए बड़े होकर बाबा ने जान पड़े। यही बंदा, यही बच्चा, अगर इसी बच्चे को बिठाकर मैं समझाता, प्यार से समझाता, तो थप्पड़ मार के समझाता, बेटा ये गलत है, मेरे रब ने मना किया है, मेरे नबी ने मना किया है, तेरा मेरा धर्म इस्लाम मजहब एक है, तेरा मेरा अल्लाह एक है, तू चाहे आग में कूद जा मैं तुझे नहीं दिलाऊंगा, तू घर छोड़ के जाता है चला जा, तू नाराज होता है हो जा, लेकिन तुझे खुश करने के लिए मैं रब को नाराज नहीं कर सकता। बोलो भाई हम करते हैं ऐसा? नहीं करते। फिर क्या कहते हैं? मोसाब मारो पोयरो खातो नहीं, मारो पोयरो नींद मत दिया, अचानक चौंकी जाए। ये हकीकत सच्चे वाकया जो मेरे सामने आए वो बता रहा हूं मेरे भाइयों। ये कब होगा? ये उसी वक्त होगा मेरे भाइयों जब हम मखलूक को खुश करने के लिए खालिक को नाराज करें। आम फाम आप माशाल्लाह मेरे हो, मैं आपका हूँ इसलिए दिल जोई की बातें करता हूँ। मेरी बात किसी के मन पर लग जाए तो बुरा मत लगाना, नमाज के बाद मुझे मिल लेना, मैं माफी मांग लूंगा, लेकिन कड़वी हकीकी और सच्ची बात कहूंगा कि ये चीज गलत है, गलत है। हमने अपने हर तीसरे घर में नहीं, यहाँ कहूंगा हर दूसरे घर में बच्चा इंग्लिश मीडियम में पढ़ता है, बहुत अच्छी बात है, बहुत खुशी की बात है। एक मरतबा भी बच्चे को उठाकर मैंने नहीं पूछा कि 26 जनवरी पर तुझे वहां पर तेरी जबान से कौन से अल्फाज कहलवाए गए। हम ईमान वाले, हम मुसलमान है, हम कलमा पढ़ने वाले, हमारी जबान से ऐसे अल्फाज निकालना कुफर के करीब ले जाते हैं। उलमा से पूछ लेना, वो अल्फाज हमारे बच्चे को झंडे के सामने खड़े रहकर जबरदस्ती बोलवाया जा रहा है। भाई बोलवाया जाता है कि नहीं? इस सब पर बाप एग्री है ना कि होता है कि नहीं ऐसा? तो अब बताओ, पिछले 3 साल से मैं चिल्ला रहा हूं कि बच्चों को इंग्लिश मीडियम में भेजना है, भेजो, कोई इनकार नहीं, मैं मुखालिफत नहीं कर रहा हूं, मदरसों में भी भेजो, असातिज़ा के पास भेजो, उनके ईमान इस्लाम और ईमान की हिफाजत करो। अगर आज हमने इनकी ईमान की हिफाजत नहीं की, आज अगर हमने नहीं पूछा, तो कल को यही बच्चा मेरे सामने खड़े होकर कहेगा पापा जिस तरह से तुम्हारे यहाँ बकरा खाना हलाल है, इसी तरह सुअर खाना भी तो हलाल है, हमारे टीचर ने सिखाया है। ये कहेगा नहीं, कहा है, बाकायदा कहा है। ऐसे दिमाग ब्रांड वॉश किया जाएगा, ऐसा जहन बनाया जाएगा, आप इनके ईमान को बचा नहीं सकोगे, नहीं बचा सकोगे।
युक्तांत नहीं सर, बिल्कुल हो ही नहीं सर। अभी मौका है, अभी मेरा बच्चा 10 साल 12 साल 15 साल का है, अभी इसकी हिफाजत करना मेरे जिम्मे है। लेकिन मैं इस बात पर इतना का खुश हो रहा हूँ कि मेरा बच्चा इंग्लिश मीडियम में पढ़ रहा है, मैं खुश हूँ कि मेरा बच्चा मदरसे में पढ़ रहा है, तब बात समझ में आती है। उसका इस्लाम भी महफूज है, उसकी जो है लाइफ भी महफूज है, उसका खाना भी महफूज है। क्या पता आपको किन चीजों को वो खिलाते हैं, कहाँ की कमाई लाकर वो खिलाते हैं, कोई है हमारे पास हिसाब? अगर स्कूल के अंदर कह दिया जाए कि आइंदा महीने से इसकी फीस में 200 रुपए बढ़ोतरी होगी, आपको कुछ करना होगा? 200 रुपए फीस ज्यादा है, बच्चे की देनी पड़ेगी। माए अपने शौहरों के ऊपर प्रेशर करती है और यही प्रेशर कहाँ जाता है? कर्ज लेने पर जाता है। बच्चे की फीस भर ली है, घर का मकान भरना है, लाइट बिल बाकी है, ये सारी मौसम बचाना, कितने सारे पैसे कौन देगा? तुम तो उसी पर बैठ के बोल के चले जाते हो, घर की परेशानी तो हमें समझनी है, घर के हालात से तो हम गुजर रहे हैं, तुमको क्या है? तुम तो कुरान हदीस की बड़ी बड़ी बातें करके चले जाते हो। अरे अल्लाह के बंदे, अल्लाह ने तुझे ईमान दिया है, अल्लाह ने तुझे सही समझ ली है, ये तो सोच कि मेरे रब की तरफ से इम्तिहान है, ये पकड़ मेरे रब की तरफ से। एक आलिम का बच्चा मदरसे में भी पढ़ता है, उसी आलिम का बच्चा इंग्लिश मीडियम में भी पढ़ता है, दोनों के खर्चे वो चलाता है। उससे पूछ तेरी तनख्वाह कितनी है, उससे पूछ तूने कितना लोन लिया है, तूने कितना सूद ब्याज कारोबारी किया है। बस अब सिर्फ 20,000 का लोन देता हूँ, ज्यादा नहीं लूंगा, इस 20,000 में मुझे 35,000 चुकाने पड़ेंगे। कहां से लाओगे? अभी तुमने भर दी, एक साल की फीस भी भर दी, लाइट बिल भी भर दिया, घर के सारे खर्चे भी चला लिए, 20,000 हो गए खत्म। इधर साल खत्म होते होते दूसरी फीस आके खड़ी हो जाती है, लोन बाकी रहता है, भाई रहता है कि नहीं रहता? हफ्ते बाकी रहते हैं ना, हमारे हफ्ते बाकी रहते, फिर दूसरा लोन लेते हैं। क्यों? इन हफ्तों को चुकाने के लिए, इन फीस को भरने के लिए। अगर मेरे भाइयों, इसी सूदी कारोबार और ब्याज से अगर अपने बच्चों को, अपनी बच्चियों को स्कूल मदरसों में पढ़ाओगे, ऐलान कहता हूँ, आप चाहो तो ब्लैक बोर्ड पर मेरी बात लिखकर याद कर सकते हो, कभी इनके अंदर ईमानी ताकत और इस्लाम की अहमियत नहीं आएगी, कभी नहीं आएगी। अगर इसी तरह सूद लोन और झूठ चोरी चकारी धोखे से पैसा कमा कर अगर मैंने अपने बच्चों की स्कूल की फीस भरी है, बच्चों की तरबियत की है, बच्चों को एक लुकमा भी खिलाया है, याद रखो ये मेरा बच्चा कभी इस्लाम को नहीं समझ पाएगा। क्योंकि हलाल रिस्क जिस्म में जाना जरूरी है, जिससे जिस्म ताकतवर बने, जिससे खून बने, और वो खून खुद उभारेगा नमाज की तरफ, वो खून खुद उभारेगा दीन की तरफ, वो खून खुद उभारेगा अल्लाह की इबादत की तरफ। लेकिन अगर उस खून में मैंने हराम का एक कतरा भी डाल दिया है, तो वो सारे अच्छे खून को खराब करके गुनाह की तरफ खुद भी ले जाएगा, तुम्हें भी ले जाएगा, वो खुद भी गुनाह के रास्ते पर जाए। आज हर तीसरे घर के माँ बाप परेशान है, मारो बोलो हमर तो जाती, वो कैसे सुनेगा भाई? बोलो ना, कैसे सुनेगा वो जब तूने उसके बचपन में तेरे रब की नहीं सुनी, आज बड़ा होके वो तेरी कैसे सुनेगा? हो ही नहीं सकता। मौली साहब कुछ ताबीज मेरे बच्चे के गले में बांध के दे दो, मेरा बच्चा सुकून से सोए, कुछ बात माने। मेरी बहू मेरी नहीं मानती, मेरा बेटा मेरी बेटी नहीं मानती, मेरी बेटी को कहती हूँ सर पे पर्दा ओढ़, मेरे सामने जवाब देती है। मेरी बेटी को कहती हूँ बेटा टखनों से नीचे इजार पहनना, औरत को इस्लाम ने हुक्म दिया है, मेरी बेटी नहीं, कहाँ से मानेगी भाई? भाई शिकायत करते हैं कि नहीं आए? हर तीसरे घर में शिकायत है। आप मेरे हो इसलिए दिल खोल कर आपसे दिल की बात कहिए, यहाँ अल्लाह ने अलग ऐलान, या अय्युहन नास नहीं कहा, ऐ लोगों नहीं कहा, अल्लाह ने अपनों को कहा, ईमान वालों जो मुझको मानते हैं, ये मेरे प्यारो, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तअकुलुर रिबा, सूद ब्याज मत खाना, थोड़ा सा भी, मतलब खाली 10-5 हजार नहीं लोन नहीं दे लीजिए, इस 5,000 के चक्कर में चुकाते चुकाते कब 50,000 और 50,000 5 लाख हो जाएंगे, कब हम डिप्रेशन के शिकार हो जाएंगे, पता भी नहीं चलेगा। होता है नहीं, हुआ है, 50 केस मेरे सामने है, जिसको शक हो नमाज के बाद मुझे आकर मिल ले,
मैं आपको सबूत के साथ बताऊंगा, ये घर तबाह बर्बाद हुआ, ये बच्चे बर्बाद हुआ, नाम ले लेकर मेरे सामने मैं बता सकता हूं आपको। अगर किसी को मेरी बात पर शक है, मेरे भाई जो आखिरी बात कहकर अपनी बात को खत्म करूंगा, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला ताकुलू रिबा अद्दआफन मुदाअफा वत्तकुल्ला, अल्लाह से डरो। अगर मेरी बात आपके दिल पर असर कर गई हो तो आज ही नमाज के बाद दो रकात मस्जिद में चाहो तो अपने घर में जाकर पढ़ दो सलातुत तौबा की नियत से। किस नियत से भाई? बोलो ना भाई, किस नियत से? सलात तौबा की नियत से दो रकात पढ़ो, अल्लाह के सामने रो रो कर गिड़ गिलाओ, मौला इस मोहलिक मर्ज से हमारी हिफाजत फरमा, इस मोहलिक बीमारी से हिफाजत फरमा। और एक आपके सामने अपील भी है, आपका कोई दोस्त, कोई बिरादर, कोई पहचान वाला, कोई मुसलमान भाई ऐसा है जो इस मर्ज में, इस लोन के चक्कर में, बैंक वालों के चक्कर में फंसा है, तो थोड़ी सी 50-25 हजार की उसी मदद करके उसे छुड़वा ले, यकीन दिलाता हूँ कयामत के दिन अल्लाह आपको जन्नत की बशारत देगा। भाई यकीन है अल्लाह की जात पर, अपने भाइयों को ढूंढो। अगर हमें ऊपर आना है, अगर हमें सर उठाकर जीना है, मेरे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के मुताबिक अपनी जिंदगी, अपने बच्चों के ईमान की हिफाजत करनी है, इस चीज को कर लो। अगर मैंने लोन नहीं लिया, मैं पाक हूँ, मैं देखो मेरा कोई भाई तो नहीं है, भाई तारीख कितनी लोन बाकी है, भाई सिर्फ 4 हफ्ते बाकी है, ले पकड़, अल्लाह इसकी बरकत से तुम्हें बहुत ज्यादा देगा। अल्लाह ने 7 गुना का मैं करूँ, 700 गुना देने पर अल्लाह कादिर है, भाई कादिर है कि नहीं? इंशाअल्लाह अल्लाह बहुत दोगा। तो ये दो बातों पर अमल कर लेना, पहली बात कि अगर हम मुलव्वस है आप में से जो भी, पहली फुर्सत में दो रकात पढ़ के पक्की सच्ची तौबा कर ले और अल्लाह से मदद मांग ले कि अल्लाह आइंदा मेरी इस चीज से हिफाजत फरमा। कुरान ने मना किया है, सख्ती से मना किया है, फिर भी अगर जिंदगी में कभी किया तो अल्लाह की पकड़ बहुत सख्त है मेरे भाई, याद रख। और दूसरा काम यह है कि जो भाई हमारे इसमें लगे हो, अगर मुझे पता चले मुझसे जितना हो उसकी मदद करके लोन की सूद और ब्याज वाले चक्कर से उसे बचाने की कोशिश करें, भाई करेंगे अल्लाह ताला कहने सुनने से ज्यादा अमल की तौफीक अता फरमावे। अल्लाह जब तक जिंदा रखे, ईमान और इस्लाम के साथ जिंदा रखे, जब हमारी मौत का वक्त करीब आए अल्लाह ईमान वाले हम तमाम को नसीब फरमावे। ये दुआ अस्मन व जुमला जहां आमीन बा, वा आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।